हेलो दोस्तों, ममापीडिया में मैं अविका आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आप लोगों से बात करने जा रही हूँ कुछ होम रेमेडीज यानी कि घरेलू नुस्खों की, जो आप आजमा सकते हैं अगर आपके बच्चे को कोल्ड या कफ यानी कि सर्दी, खांसी और जुकाम हो। इससे पहले कि मैं शुरू करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूं कि आप प्लीज जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना ना भूलें ताकि आप हमारे आने वाले कोई भी वीडियोस मिस ना करें। जब बच्चा 1 साल से नीचे का होता है तो आमतौर पर उसको सर्दी, जुकाम, बुखार ऐसी चीजें होती रहती हैं और इसका रीजन एक ही है, क्योंकि उस बच्चे की इम्यूनिटी यानी कि बीमारियों से लड़ने की जो शक्ति होती है वो अभी तक पूरी तरीके से डेवलप नहीं हुई होती। तो इससे पहले कि मैं आपके साथ अपने सारे नुस्खे शेयर करूं, जरूरी है कि आप कुछ पॉइंट्स का ध्यान जरूर रखें। सबसे पहली चीज ये कि अगर आप कोई नुस्खा आजमा रहे हैं और उससे आपके बच्चे को कुछ घंटों में या पहले दिन तक कोई आराम नहीं मिलता है तो प्लीज जाके अपने डॉक्टर को जरूर दिखाएं। दूसरी चीज, आप जो भी रेमेडी यूज करेंगे उसमें ध्यान रखिए कि उसमें जो इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल कर रहे हैं उससे आपके बच्चे को कोई एलर्जी तो नहीं है। अगर आपको दिख रहा है कि अगर आपके बच्चे को जुकाम है और उसको स्वॉलो करने में या उसको सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो प्लीज वहीं पर रुक जाएं और जाके अपने डॉक्टर से सलाह करें। तो आइए अब मैं आपको बताती हूँ कुछ आसान सी रेमेडीज उन चीजों के साथ जो आपके घर में आराम से उपलब्ध हो। सबसे पहली चीज है यूकेलिप्टस ऑयल। यूकेलिप्टस ऑयल एक बहुत ही ज्यादा अच्छी चीज होती है जिससे कि आपके बच्चे की बंद नाक खुल जाती है और कई दवाइयों में भी यूकेलिप्टस ऑयल यूज होता है। आपने बस एक ही चीज का ध्यान रखना है कि जब आप यूकेलिप्टस ऑयल यूज करें तो उसकी छोटी छोटी बूंदें आप बच्चे की तकिए के ऊपर या चादर के ऊपर या कपड़ों के कोने पे लगा सकते हैं, लेकिन बच्चों की स्किन के ऊपर यूकेलिप्टस ऑयल मत लगाइए क्योंकि ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेलिंग होता है और बच्चे को इरिटेशन हो सकती है। दूसरा है नारियल तेल और कपूर। आप थोड़ा सा नारियल तेल लीजिए, उसे हल्का सा गर्म करिए और उसके अंदर क्रश करा हुआ यानी कि कूटा हुआ कपूर डालिए। ध्यान इस बात का रखना है कि जो कपूर की मात्रा है वो बहुत ही कम हो, क्योंकि कपूर की बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है और वो बच्चों को इरिटेट कर सकती है। आप ये तेल बच्चों के शरीर पर लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि नारियल तेल और कपूर का तेल आप बच्चों के चेहरे पे या हाथों पे मत लगाइए ताकि वो बच्चा अपने मुंह में ना ले। तीसरे घरेलू नुस्खे पे आते हैं, जो है सरसों के तेल का नुस्खा। आप थोड़ा सा सरसों का तेल लीजिए, उसे गर्म करिए और उसके अंदर डालिए 1 चम्मच अजवाइन, थोड़ा सा लहसुन और मेथी दाना। जब तक कि ये सब चीजें जल के काली ना हो जाएं और आपका तेल धुआं ना छोड़े, इनको पकाते रहिए। उसके बाद तेल को ठंडा कर लीजिए और आप इस तेल से अपने बच्चे की अच्छी तरीके से मालिश कर सकते हैं। आप इस तेल को बच्चे के चेहरे पे यूज कर सकते हैं और पूरे शरीर पे यूज कर सकते हैं। ये तेल बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है और गर्म होता है और इससे जो सर्दी खांसी है वो तुरंत चली जाती है। इसके बाद मैं आती हूँ तुलसी पे। तुलसी आमतौर पे हमारे घरों पे हमको मिल जाती है और आसानी से पाई जाती है। अगर आपका बच्चा 6 महीने से ऊपर का है तो आप थोड़ी सी तुलसी काट कर या तोड़कर उसके खाने में डाल सकते हैं, उसको तुलसी में उबला हुआ पानी पिला सकते हैं। अगर आपका बच्चा 6 महीने से छोटा है तो प्लीज तुलसी देने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह करें। इसके बाद हम आते हैं सबसे कॉमन यानी कि सबसे जाने वाले नुस्खे पे, जो है भाप लेना या ह्यूमिडिफायर्स और सलाइन ड्रॉप्स। सलाइन ड्रॉप्स आराम से हमें किसी भी केमिस्ट पे मिल जाते हैं। ये सिर्फ पानी होता है और जब बच्चे की नाक बंद हो आपने सिर्फ 1 या 2 बूंदें डालनी है बच्चे की नाक के अंदर और वो नाक खुल जाती है। इससे बच्चे को रिलीफ मिलता है और ऐसा ही आराम देती है स्टीम। जब आप बच्चे को भाप देने जा रहे हो तो प्लीज ध्यान रखिए कि जो स्टीमर है, अगर आप मशीन यूज कर रहे हैं तो वो जो स्टीमर है वो आपसे दूर होना चाहिए। बच्चे को आप अपनी गोद में रखिए और ध्यान रखिए कि बच्चा स्टीम के आसपास अपने हाथ या अपना फेस ना लेकर जाए। इसके अलावा आजकल ह्यूमिडिफायर्स भी होते हैं। ह्यूमिडिफायर एक ऐसी मशीन होती है जो इक्वल इंटरवल्स पे कमरे के अंदर थोड़ी थोड़ी भाप छोड़ती है। इस वजह से कमरा ड्राई नहीं होता है और ड्राइनेस नहीं होती तो बच्चों को जुकाम या फिर नोज ब्लॉक नहीं होता। आखिरी रेमेडी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ वो है रोस्टेड अजवाइन यानी कि भुनी हुई अजवाइन। आप थोड़ी सी अजवाइन लीजिए, उसको एक गर्म तवे के ऊपर हल्का सा भून लें और भूनने के बाद उसको एक आप हैंकरचिफ में या हैंकी में बांध सकते हैं। हल्का सा गरम गरम होने पर आप उसको बच्चे के शरीर पे थोड़ा थोड़ा मसाज कर सकते हैं। इससे एक गर्माहट पैदा होती है और बच्चे को आराम मिलता है। तो ये थे कुछ घरेलू नुस्खे, कुछ नानी के नुस्खे जो मैंने आपके साथ शेयर करे। अगर आपको ये अच्छे लगे या इसके अलावा कोई और नुस्खे हैं जो आप आजमाते हैं, प्लीज हमको कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।
ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए देखते रहिए मामापीडिया।